In my previous video, I have discussed about various body systems present in human being. In this video, I am going to discuss about basic life processes. Because we are studying human anatomy and physiology, so we have to know what kind of life processes occur in human being. So, here is the definition of life process. Various functions carried out by living beings which are necessary to maintain and continue life are called life processes. ऐसे functions जो human में होते हैं, जो कि उसकी life के लिए बहुत ही important होते हैं, life process कहलाते हैं. A listing of characteristic of life cited by physiologist may differ depending on the type of organism being studied and the way in which life functions are grouped and defined. Those that are considered most important in humans are described as follows. So, ये कुल 10 life processes हैं जो आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी. First है responsiveness, second is conductivity, third is growth, respiration, digestion, absorption, secretion, excretion, circulation and reproduction. सबसे पहले responsiveness. आपने कभी सोचा है कि जब कोई हमें नीडल से प्रिक करता है हाथ पे, तो पेन का सेंसेशन क्यों होता है और हम तुरंत हाथ क्यों हटा लेते हैं? इट इज़ बिकॉज ऑफ रिस्पॉन्सिवनेस, द एबिलिटी ऑफ फील द पेन, द एबिलिटी ऑफ सेंस. सो रिस्पॉन्सिवनेस और इरिटेबिलिटी इज दैट करेक्टरिस्टिक ऑफ लाइफ दैट परमिट्स एन ऑर्गेनिज्म टू सेंस, monitor and respond to changes in its external environment. Withdrawing from a painful stimulus such as a pain prick is an example of responsiveness. आप consciousness और responsiveness में confuse मत होइएगा. Consciousness is एक ऐसी ability है जो केवल human being के पास होती है, लेकिन responsiveness एक ऐसी ability है जो लगभग सभी animals के पास होती है, हर living organism के पास होती है और होनी ज़रूरी भी है. Because it is a basic characteristic of life also. So second is conductivity. Conductivity refers to the capacity of living cells and tissues to selectively transmit or propagate a wave of excitation from one point to another within the body. Responsiveness and conductivity are highly developed in both nerve and muscles and in living organisms. Third is growth. Growth occurs as a result of a normal increase in size or number of cells. In most instances, it produces an increase in size of the individual or of a particular organ or part, but little change in the shape of the organism as a whole or of the part affected. Fourth is respiration. Respiration involves those processes that result in the absorption, transport, utilization or exchange of respiratory gases, oxygen and carbon dioxide between an organism and its environment. The exchange of gases may occur between the blood and individual body cells. Internal respiration, as the cells utilize nutrients to produce energy, or between the blood and air in the lungs, external respiration. So, jab respiration two types ke hote hain, jab गैसेस का एक्सचेंज एल्वियोलाई और लंग्स के बीच होता है, तो वो होता है एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, एंड इंटरनल रेस्पिरेशन जब सेल्स के बीच गैसेस का एक्सचेंज होता है. सो फिफ्थ इज डाइजेशन. डाइजेशन इज द प्रोसेस बाय विच कॉम्प्लेक्स फूड प्रोडक्ट्स आर ब्रोकन डाउन इनटू सिंपलर सब्सटेंसेस दैट कैन बी एब्जॉर्ब्ड एंड यूज्ड बाय इंडिविजुअल बॉडी सेल्स. एक अच्छी बात यह है कि आप डाइजेस्टिव सिस्टम को इस सेमेस्टर में बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे और इसकी बेसिक नॉलेज आपने 11th में ली ही है. सो और ज़्यादा बताने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है. सिक्स्थ इज एब्जॉर्प्शन. एब्जॉर्प्शन रिफर्स टू द मूवमेंट ऑफ डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स थ्रू द वॉल ऑफ द डाइजेस्टिव ट्यूब एंड इनटू द बॉडी फ्लूइड्स फॉर ट्रांसपोर्ट टू सेल्स फॉर यूज. जब फूड जो है वो डाइजेस्ट होता है, उसके बाद इंटेस्टाइन में जाता है, तो वहाँ जो न्यूट्रिएंट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज, अमीनो एसिड, व्हाटएवर काइंड ऑफ न्यूट्रिएंट्स देयर आर देयर एब्जॉर्ब्ड बाय
ब्लड, एब्जॉर्ब्ड इन ब्लड, और वो ब्लड के थ्रू पूरे बॉडी में, बॉडी के हर सेल्स तक ट्रांसपोर्ट होता है। फिर 7 है सिक्रीशन। सिक्रीशन इज द प्रोडक्शन एंड डिलीवरी ऑफ स्पेशलाइज्ड सब्सटेंसेस सच एज डाइजेस्टिव जूस एंड हार्मोन्स फॉर डाइवर्स बॉडी फंक्शन। 8th इज एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन रिफर्स टू रिमूवल ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस ड्यूरिंग मेनी बॉडी फंक्शंस इंक्लूडिंग द ब्रेकडाउन एंड यूज ऑफ न्यूट्रिएंट्स इन द सेल। कार्बन डाइऑक्साइड इज अ गैसियस वेस्ट दैट इज एक्सक्रीटेड ड्यूरिंग रेस्पिरेशन। देखिए जो अनडाइजेस्टेड फीकस है उसका जब बॉडी से जब उसको बाहर निकाला जाता है दैट इज नॉट एक्सक्रीशन, दैट इज नॉट कॉल एज एक्सक्रीशन, बिकॉज एक्सक्रीशन इज रिमूवल ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस बाय बॉडी फंक्शन। और जो वेस्ट प्रोडक्ट जब वो अनडाइजेस्टेड मटेरियल है जब बॉडी से बाहर जाता है तो वो इजेशन कहलाता है। एक्सक्रीशन जैसे यूरिन, स्वीट और टीयर्स ये सब निकलते हैं वो एक्सक्रीशन है। 9th इज सर्कुलेशन। सर्कुलेशन रिफर्स टू द मूवमेंट ऑफ बॉडी फ्लूड्स एंड मेनी अदर सब्सटेंसेस सच एज न्यूट्रिएंट्स, हार्मोन्स एंड वेस्ट प्रोडक्ट्स फ्रॉम वन बॉडी एरिया टू अनदर। 10th इज रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व्स द फॉर्मेशन ऑफ अ न्यू इंडिविजुअल एंड ऑल्सो द फॉर्मेशन ऑफ न्यू सेल्स वियर सेल डिविजन इन द बॉडी टू परमिट ग्रोथ, वॉन्ड रिपेयर एंड रिप्लेसमेंट ऑफ डेड और एजिंग सेल ऑन अ रेगुलर बेसिस। सो रिप्रोडक्शन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट बेसिक लाइफ प्रोसेस। सो दिस इज द एंड ऑफ द वीडियो एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग टिल द एंड एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन टू गेट लेटेस्ट अपडेट्स। इस वीडियो में जो कंटेंट है उसको आप एग्ज़ाम में लिखिए, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और जगह जगह से आप ढूंढते रहते हैं तो बहुत टाइम भी वेस्ट होता है। अगर आपको सारी चीज़ें एक जगह मिल जाए तो टाइम की काफ़ी बचत होती है। सेशनल एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि सेशनल एग्ज़ाम में ऐसा रहता है कि हमें केवल 1 घंटा मिलता है और 1 घंटे में हमें इतने सारे आंसर्स लिखने होते हैं। इसलिए इस वीडियो का कंटेंट आप याद रखिए, नोट्स बना लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, कैसे भी करके इसको अपने पास रखिए ताकि एग्ज़ाम के टाइम आपको अफरा तफरी ना हो, इधर से नोट्स लो उधर से नोट्स लो। यू विल गेट एवरीथिंग एट अ सिंगल प्लेस। सो